नमस्ते दोस्तों। तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं कि आप बहुत ही अच्छे होंगे। मैं आपका प्यारा दोस्त सार्जेंट डीजे फ्रॉम झारखंड आपकी सेवा में फिर से एक बार उपस्थित हूं। आपका साथ ही मेरी ताकत है। तो चलिए, मैं सार्जेंट डीजे झारखंड आप सभी को बेस और क्वालिटी की अद्भुत दुनिया में ले चलता हूं। बस आप शांति व्यवस्था बनाए रखिए। धन्यवाद। धन्यवाद।